अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم आज के इस दिन के तकरीर है उसमें अल्लाह ताला के जो फजल हैं जमात अहमदिया पर उनका जिक्र होता है। सो इस लिहाज से मैं कुछ गवाही पेश करूँगा। अल्लाह ताला के फजल से इस साल दुनिया भर में पाकिस्तान के अलावा जो नई जमातें कायम हुई हैं इनकी तादाद 329 है। इन नई जमातों के अलावा 1016 नए मकामात पर पहली बार अहमदियत का पौधा लगा है और इन जमातों के क़याम में कांगो कंशासा सर फहरिस्त है, इसके बाद तंजानिया है, कांगो ब्राज़ील है, घाना, नाइजीरिया, सेनेगाल, गिनी बिसाओ, लाइबेरिया, नाइजीरिया, निजर, बेनिन, गिनी कोनाक्री, माली, टोगो, सियेरा लियोन, रवांडा, आइवरी कोस्ट, गैम्बिया में जमातें कायम हुई हैं। इसी तरह मज़ीद 25 ममालिक हैं जिनमें छोटी छोटी जमातें, चंद एक जमातें कायम हुई हैं। ये ज़्यादा तादाद वाली थी। इन नई जमातों के आम के सिलसिले में बाज़ वाक़ियात भी सामने आते हैं जो ईमान अफरोज़ होते हैं। गिनी बिसाओ के मुबल्लिग लिखते हैं कि गिनी बिसाओ के डिम्बा कावरा का इलाका में शदीद मुखालफत की वजह से अहमियत का पौधा नहीं लगा था। जलसा सालाना यूके के मौके पर इस इलाके के चीफ सेखू बाल्डे साहब को मदऊ किया गया। सेखू बाल्डे साहब वहाँ का जलसा सालाना था, कहते हैं कि मेरे इलाके में जमात की बहुत मुखालफत हुई जो कि एक चीफ़ की हैसियत से मुझे रोकनी चाहिए थी, मगर पहले मैं भी जमात अहमदिया की शदीद मुखालफत करता था, मगर आज इस जलसे की बरकत से और खलीफतुल मसीह को देख कर और उन्हें सुनकर मुझे यकीन हो गया कि आपकी जमात सच्ची है और आज मैं अपने 400 ऐसे लोगों के साथ जमात में शामिल होने का ऐलान करता हूँ। अल्लाह ताला की तरफ से इस इलाके में 3 नई जमातों का काम हुआ है। कैमरून के इंतहाई नॉर्थ में एक गांव में MTL अरबिया के ज़रिए जमात कायम हुई। ये गांव मरवा शहर से 80 किलोमीटर दूर है। इन लोगों के साथ फ़ोन पर रबता हुआ, फिर हमारे मौलाना अबू बकर साहब 2 अफराद के साथ वहाँ गए। उन लोगों ने बताया कि वो जमात से पूरी तरह वाकिफ़ हैं, कई साल से MTL अरबिया देख रहे हैं और जमात से अच्छा तारफ़ है। मौलाना ने जमात का मज़ीद तारफ़ करवाया और दोबारा आने का प्रोग्राम तय किया और यहाँ भी
100 سے اوپر افراد نے بیعت کری اور جماعت مشیر اختیار کی. واقعات تو بہت ہیں, میں چھوڑتا ہوں کیونکہ وار بھی رپورٹ ہے. امیر صاحب لائبیریا نے مجھے ووٹ دی ہے کہ بومی کاؤنٹی کے گاؤں ساکی ٹاؤن میں ہماری ٹیم تبلیغ کے لیے گئی. گاؤں کے امام اور سرکردہ احباب سے مل کر باقاعدہ تبلیغی پروگرام کے لیے تاریخ اور وقت طے کر لیا گیا. چھوٹے دیہات کو بھی اطلاع پہنچائی گئی اور مقررہ وقت پر پروگرام ہوا. حضرت مسیح علیہ السلام کی آمد اور دعویٰ کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا. جماعت میں خلافت اور تبلیغ کی کوششوں کا ذکر کیا گیا. اس طرح غیروں سے جماعت کے بارے میں جو غلط باتیں پھیلائی جاتی ہیں ان کی وضاحت کی گئی. آخر پر اس گاؤں کے امام عبداللہ صاحب نے کہا آج مجھ بھوکی کا اظہار ہو گیا ہے اور ہم پہلے جماعت کے بارے میں جو کچھ بتایا جاتا تھا وہ اچھا نہیں تھا. اور کہتے ہیں جب آپ پچھلی دفعہ آئے تھے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اور قرآن کے بارے میں بیان سن کر تعجب ہوا تھا, کیونکہ ہمیں یہی بتایا جاتا تھا کہ آپ اسلام اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے خلاف ہیں, لیکن آپ کی تو ساری باتیں ہی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور قرآن کی تعلیم کے گرد گھومتی ہیں. بس انہوں نے اس کے ساتھ پھر اس باتوں کو دیکھ کر اپنے بہت سے افراد کے ساتھ بیعت کی اور جماعت میں شامل ہو گئے. نئی مساجد کی تعمیر اور جماعت کو تاکہ ہونے والی مساجد کی جو رپورٹ ہے اس سال وہ ہے اللہ تعالیٰ کے حضور. دو مجموعی تعداد جو جماعت نے یہ مساجد کی صورت میں پیش کی وہ 185 ہے, جس میں 129 مساجد نئی تعمیر ہوئی ہیں اور 56 بنی بنائی عطا ہوئی ہیں. اور ان میں مختلف ممالک میں مساجد ہیں. گھانا میں سب سے زیادہ ہیں, پھر سیرا لیون میں, نائجیریا میں, بینین میں, تنزانیہ, بورکینا فاسو, کانگو کنشاسا, آئیوری کوسٹ, مالی, لائبیریا, گیمبیا, گنی بساؤ, نائجر, کیمرون, یوگنڈا, سینیگال, گنی کناکری, چاڈ, برونڈی, سینٹرل افریقہ, کینیا, ٹوگو, کانگو برازیل, زیمبیا, ساؤ ٹومے, ہندوستان میں بھی مساجد اضافہ ہوا, انڈونیشیا, بنگلہ دیش, نیپال, جرمنی, برطانیہ, فرانس, امریکہ. پاکستان میں ملا کے کہنے پر انتظامیہ بھی ہماری مسجدیں اور مینارے گرانے پر تلی ہوئی ہے, اور دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیں مساجد عطا فرما رہا ہے اور ہم اسلام کا پیغام پہنچا رہے ہیں. سینٹرل افریقہ کے مبلغ لکھتے ہیں کہ ایک دن ایک امیر تاجر مسلمان تھا ہماری مسجد کے پاس سے گزرا اور اس مسجد کی فوٹو بنانے لگا. اس کے پوچھنے پر اس کو بتایا گیا کہ یہ مسجد جماعت احمدیہ کی ہے, تو کہنے لگا کہ بڑی خوبصورت مسجد ہے, مستری آپ نے باہر سے منگوایا ہے اور اس پہ اتنا خرچہ آیا ہے. ہمارے ممبر صاحب نے بتایا کہ اس مسجد پر 5 ملین سے زیادہ نہیں لگا. کہنے لگا کہ اس مہنگائی کے باوجود آپ نے اتنی سستی مسجد بنائی, ہمارے مولوی تو اس طرح کی مسجد 10-10 ملین میں بنا رہے ہوتے ہیں پھر بھی مکمل نہیں ہوتی, اور آپ لوگوں نے تو بڑی جلدی اس کو مکمل بھی کر دیا.
बेलीज की रिपोर्ट है कि बलीदन गांव बेलीज के मरकज से 5 घंटे के फासले पर चंदूर में वाक़या है। यहाँ के एक नौवाइन के ख़ानदान ने अपने घरों के करीब मस्जिद की ख्वाहिश जाहिर की। ये ख़ानदान चाहता था कि वो इस्लाम के बारे में ज़्यादा सीख सकें। उन्हें कहा गया कि मस्जिद के लिए एक जायदाद तलाश करें, तो उन्होंने फौरी तौर पर अपनी ही ज़मीन पेश कर दी और कहा कि खुदा के घर को अपनी ही जायदाद पर तमीर करना मेरे लिए एज़ाज़ का बायस होगी। उन्होंने न सिर्फ ज़मीन पेश की बल्कि अपना एक बेटा भी दीन की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया और अभी नौजवान मरकज़ में रह रहा है और जामिया अहमदिया में दाखिल होने की तैयारी कर रहा है। इस तरह अल्लाह ताला नवाजता है। मसाजिद की तमीर में मुखालफत का भी सामना करना पड़ता है और बहुत सारे लोग बेनिन की रिपोर्ट है कि यहाँ के रीजन नाती टिटिंगो का एक गांव है, इसमें जमात के हुजूर मस्जिद तमीर करने की तौफीक मिली। गांव से नाती टिटिंगो मिशन से 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, जिसमें 46 किलोमीटर कच्चा इंतहाई ख़राब और पहाड़ी रास्ता है। ये गांव फलानी कौम के लोगों पर मुश्तमिल है। 2016 में यहाँ जमात कायम हुई थी और 150 से ऊपर बैतें आई हुई थी। यहाँ की जमात बहुत मुस्तहकम और फ़ाल है। सदर जमात ने मस्जिद के लिए कितना ज़मीन जमात को पेश किया। इलाका के सेंट्रल इमाम ने लोगों को मस्जिद की तमीर रोकने और मुख्तलिफ तरीक़ों से डराने की कोशिश की। बहरहाल उन्होंने मुझे भी रिपोर्ट की, खुद भी कोशिश करते रहे, दुआएँ भी करते रहे। अल्लाह ताला के फजल से अप्रैल में रोक दूर हो गई, मस्जिद का संग बुनियाद रखा गया और वकारे अमल के ज़रिए से और तमीरी काम दूसरे के ज़रिए से अल्लाह ताला के फजल से यहाँ मस्जिद तमीर हो गई। और मुखालफीन ने बहुत ज़ोर लगाया, मेयर को भी कहा और मेयर साहब ने कहा कि नहीं, इनको मैं इजाज़त देता हूँ। बल्कि ख़ुद जब दस्ता हुआ मस्जिद का तो मेयर खुद आए और उन्होंने कहा कि बावजूद बीमारी के इसलिए आया हूँ कि मुझे पता है कि जमात जिस तरह फलाही काम करती है और जिस तरह मज़हब की तालीम दे रही है और अमन फैला रही है, वो इन्हीं का काम है। चार्ट के हवाले सब लिखते हैं कि जब से जमात अहमदी की मस्जिद दारुल हुकूमत चार्ट में तमीर हुई है, मुखालफत में शदीद इजाफा हुआ है। चंद उलमा जमात के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जमात अहमदिया आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाती। इस साल फरवरी में जमात अहमदिया चार्ट को पहला जलसा सालाना मुनक़िद करने की तौफीक मिली तो उलमा की तरफ से इलाके के लोगों को मना किया गया कि जमात के जलसे में ना जाएँ। अल्लाह ताला ने इनकी तदबीर भी कामयाब ना होने दी और मोहल्ले के लोग जलसे में शामिल हुए। इन शामिल जलसा में एक शख्स अब्दुल्ला साहब भी थे। उन्होंने जलसे के मौके पर अपने ख्याल का इजहार करते हुए कहा, हम मुसलमानों में भी जमात अहमद के मतलब तशवीश रहती है। मशाइख कराम बहुत कुछ जमात अहमद के मतलब कहते रहते हैं, लेकिन आप लोगों की तकारीर सुनकर पता चला है कि जितनी मोहब्बत आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं उतनी हम मुसलमान नहीं करते। फिर मिशन हाउसेस और तबलीगी मराकज़ में जो इजाफा हुआ, अल्लाह ताला के फजल से 124 मिशन हाउसेस का इजाफा हुआ और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ये हैं, जिसमें अफ्रीका भी शामिल है, यूरोप भी शामिल है और किर्गिस्तान वगैरह भी, ऑस्ट्रेलिया भी। रकीम प्रेस की रिपोर्ट है, अल्लाह ताला के फजल से इन्होंने इस साल काफ़ी कुतुब शाया की हैं, ख़ास तौर पर कुरान करीम नाज़रा और हज़मीर महमूद इसहाक साहब का तर्जमा जो है लफ्ज़ी तर्जमा वो शाया किया है और अल्लाह के फजल से बड़ी आला प्रिंटिंग भी है और बाइंडिंग वगैरह भी है, डिस्प्ले में लगा भी हुआ है।
और बड़ी सस्ती कीमत पर हमें ये मुहैया हो गया। निकालते तसनीफ यूके की रिपोर्ट के मुताबिक इब्रानी तर्जमे कुरान 20 साल शाया हुआ, अब तक 76 जबानों में कुरान करीम का तर्जमा शाया हो चुका है। अल्बानियन तर्जमे कुरान ये तर्जमा भी तैयार है प्रेस में छपने के लिए, डेनिश तर्जमे कुरान भी प्रेस में है, जिस तरह कुतुब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के 5 कुतुब के अंग्रेज़ी तर्जमे हुए हैं, और इसी तरह और बहुत सारी कुतुब के तराजम हो रहे हैं। ये कुतुब सारी बुक स्टॉल में भी मुहैया हैं, शाया हुई हैं, और अल्लाह ताला से बहुत ही खूबसूरत और अच्छी प्रिंटिंग है, बड़ा दीदादे है वैसे भी इनकी जल्द वगैरह भी, और सस्ती ज़्यादा कीमत भी ज़्यादा नहीं है, हदिया बहुत थोड़ा है। नज़ारत इशाद कादियान की रिपोर्ट है तर्जमा कुरान में, जो नादरा तर्जमा है उसको नई सेटिंग में 15 लाइनों की सेटिंग में, जिसमें हर आयत, जिसमें जो हर सफ़े में आयत का इख्ताम होता है, इसकी सेटिंग करने में और नीर साक्सा वाले तर्जमे में इन्होंने बड़ा काम किया है, और फतेह मंजूर के साथ तर्जमा किया है। इसके अलावा इन्होंने उड़िया और मलयालम का तर्जमा है, गुजराती का तर्जमा है, मौली शेर साहब की जो तर्जमा कुरान है उसकी मराठी तर्जमा, इस तरह बहुत सारा काम इन्होंने भी किया है। कुरान करीम के दराजों पर लोगों को बड़े पसंद आते हैं, गैर भी लेकर जाते हैं, माली के रिजन के मुरब्बी लिखते हैं, सकासो शहर के तजारती और सकाफती फेस्टिवल में कुरान करीम और जमाती लिटरेचर के हवाले से एक बुक स्टॉल लगाने की तौफीक मिली। एक गैरत जमात पुलिस अफसर जमाती स्टॉल पर आए और जमात के फ्रेंच तर्जमा कुरान से इस कदर मुतासर हुए कि 10 कापियाँ ख़रीद लीं और बताया कि कुरान करीम को समझने के लिए ये सबसे बेहतरीन तर्जमा है, ये 10 कापियाँ मैंने अपने मोहल्ले की मस्जिद में रखने के लिए ली हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे इस्तेफादा कर सकें। रूहानी खजाइन के अरबी तर्जमा की तकमील और इरशाद भी हो चुकी है अल्लाह ताला के फज़ल से। इस तरह बारह कुतुब शाया हो चुकी हैं और 12 कुतुब हाँ पहले शाया हुई थी, 12 अब शाया होकर मुकम्मल हो गया है। जर्मन में ज़बान में भी हज़रत मसीह मौऊद की कुतुब के तर्जमे होकर शाया हो चुके हैं, 82 कुतुब तर्जमे हो चुकी हैं, इस साल भी 10 कुतुब इन्होंने शाया की। इंडिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में तेलुगु बंगला वगैरह में तमिल वगैरह में मुख्तलिफ कुतुब हज़रत मसीह मौऊद की और वादी लिटरेचर शाया हुआ। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की कुतुब के मुख्तलिफ ज़बानों में शाया होने वाले तराजम जो हैं, बंगला ज़बान में 20 कुतुब, जर्मन में 10, इंडोनेशियन में 10, अंग्रेज़ी में 7, तेलुगु में 4, अरबी, उर्दू, फारसी और तमिल ज़बान में 3-3, फ्रांसीसी, तुर्किश और लुगैंडा ज़बान में 2-2, पुर्तगेज़ी और क्रियोल ज़बान में 1 किताब शाया हुई। कुतुब मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर तब से और जो उसके ज़रिए से जो कहते हैं उसके बारे में मीर साहब बेल्जियम लिखते हैं
के एक वेल्च प्रोफेसर हैं, मार्च में इनको इस्लाम कबूल करने की तौफीक मिली, विनोद क्विट बॉक्स है, फिलासफी में पीएचडी की हुई है इन्होंने। इनकी बैत का पस मंज़र कुछ यूँ है कि इनका ताल्लुक पहले ईसाई मजहब से था, लेकिन हज़रत ईसा को खुदा नहीं मानते थे, फिर उन्होंने ज़िंदा खुदा की जस्तजू शुरू की। यह ईसाई मस्जिद बैतुल मुजीब में भी आते रहे और मिशनरी इंचार्ज साहब से उनकी तफसीली नशस्त हुई थी। काफ़ी बीमार भी रहते थे, उन्होंने खुदा के वजूद को तलाश शुरू की और हवाले से इस हवाले से इनको हज़रत मसीह अलैहि सलाम की कुतुब भी दी गई। और एक दफ़ा इन्होंने मेरे खुतबा भी सुना, इन्होंने बल्कि खुतबा बाकायदा सुनते थे। 6 मार्च का जो खुतबा इन्होंने सुना, उसमें हज़रत मसीह अलैहि सलाम की तहरीरात की रोशनी में महासन कुरान बयान जो मैंने बयान किए थे वो सुने इन्होंने, तो कहते हैं आहिस्ता आहिस्ता उसके बाद इनको खुदा ताला की वजूद पर ईमान पैदा होने लगा और ये खुदा ताला का बार बार नाम लेकर जिक्र इलाही भी किया करते थे। कुछ दिनों की छुट्टी लेकर ये हॉलैंड भी गए ताकि खुदा की जस्तजू में किसी जगह तन्हाई में रहें और खुदा ताला की हस्ती के बारे में मुतालिया भी करते रहे, इनको जिससे इनको खुदा ताला के वजूद पर ईमान पैदा हो गया और अब उन्होंने बैत करके जमात में शमूलियत इख्तियार कर ली। वकालत इशाअत तबात जो है उनकी रिपोर्ट के मुताबिक 105 ममालिक से मसूला रिपोर्ट के मुताबिक दौरान साल 448 मुख्तलिफ कुतुब पम्फलेट और फोल्डर्स वगैरह 47 ज़बानों में 50,89,000 की तादाद में तबाह हुए। जिन 47 ज़बानों में लिटरेचर हुआ उनकी तफसील भी है, मुख्तलिफ ज़बानें हैं, 47 ज़बानें हैं जिसमें लिटरेचर तबाह हुआ। दुनिया भर में जमात और जैली तंजीमों के तहत 26 ज़बानों में 124 तालीमी तरबियती और मालूमती मजामी पर मुश्तमिल अखबार और रसायल शाया हो रहे हैं। जिन 26 ज़बानों में अखबार और रसायल शाया हो रहे हैं उनकी भी एक लंबी फहरिस्त है, मुख्तलिफ ज़बानें हैं इनकी, जिसमें अफ्रीका की ज़बान भी हैं, यूरोप की ज़बानें भी हैं। वकालत इशाअत तरसील की रिपोर्ट के मुताबिक 45 ममालिक को 24 ज़बानों में 1,62,000 से ज़ायद कुतुब भिजवाई गई मुस्लिम ममालिक में। मुख्तलिफ ममालिक में 4,814 मुख्तलिफ नावीन की कुतुब फोल्डर 99,56,000 से ज़ायद की तादाद में उफ़ तकसीम किया गया। इसके ज़रिए से दुनिया भर में 15,90,000 अफराद तक पैगाम पहुँचा। नुमाइशों और बुक स्टॉल के ज़रिए से भी अल्लाह ताला की वजह से बड़ा काम हो रहा है। मौसूला रिपोर्ट्स के मुताबिक 9,166 नुमाइशों के ज़रिए 4,20,000 से ऊपर अफराद तक इस्लाम अहमदियत का पैगाम पहुँचा। 1774 से ज़ायद तराजम कुरान करीम तोहफ़तन मुख़्तलिफ़ मेहमानों को दिए गए। 8,567 बुक स्टॉल और बुक फेयर्स के ज़रिए 17,24,000 से ज़ायद अफराद तक पैगाम पहुँचाने की तौफीक मिली। नुमाइशों के हवाले से वाक़ियात का भी ज़िक्र है। एक यूनिवर्सिटी के तलबा कहते हैं हमारी नुमाइश में आए चेक रिपब्लिक में। एक तालिब इल्म ने लिखा कि हम तलबा आप सबका दिली गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपके इस प्रोग्राम ने हमें खुदा के करीब किया है। एक खातून ने लिखा कि मैं बहुत खुश हूँ कि मैं इस नुमाइश में शामिल हुई, मुझे आज बहुत अच्छी और नई मालूमात मिली, जो मेरे जहन में इससे कबल तासुबात थे वो इस नुमाइश से दूर हुए और अब मेरे सामने इस्लाम की बिल्कुल नई और खूबसूरत तस्वीर है। नुमाइश को देखने के बाद एक रियल एस्टेट एजेंट अपने तसरात लिखते हैं कि इस नुमाइश के ज़रिए से मेरे इल्म में बहुत इजाफा हुआ है और बहुत सी नई चीज़ों का इस्लाम और कुरान के मुतालिक इल्म हुआ, मेरा जहन खुला
اور میرے دماغ نے ان کی باتوں کو تسلیم کیا. آج احمدیہ جماعت نے میری آنکھیں کھولیں. بہت سی باتیں میں نے پہلے سنی ہوئی تھیں جو کہ آج غلط ثابت ہوئیں. میں جہاں اسلام کو منفی مذہب ہونے کا مترادف تھا سمجھتا تھا, وہاں آج اس نمائش کے لیے میرے لیے اب اسلام میں محض مثبت باتیں ہی ہیں. نمائش دیکھ کر ایک نوجوان طالب علم نے کہا, میں کچھ عرصے سے خدا کی تلاش میں ہوں, صحیح مذہب کی تلاش میں ہوں, مگر مجھے مسلمانوں میں تفرقہ اور فساد نظر آتا ہے. آج جماعت احمدیہ مسلمہ کی نمائش میں شامل ہو کر میرے جملہ شکوک دور ہوئے اور مجھے اس جماعت میں امن محسوس ہوتا ہے. لہٰذا اگر میں مسلمان بنا تو میں احمدی مسلمان بنوں گا. بک فیئرز اور بک سٹالز میں جو شامل ہوتے ہیں لوگ, ان کے بھی تاثرات ہیں. ایک تاثر دھیما جی آسام کے ایک ضلع کا ہے. ضلع مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہے, اس علاقے میں بک فیئر کے موقع پر جماعتی نمائندگان کی طرف سے اعلیٰ تعلیم یافتہ مسلمانوں سے ملاقات کی گئی. ہمارا اسٹال بک فیئر میں مسلمانوں کا واحد اسٹال تھا اور اس اسٹال کے اخبارات کے ذریعے بھی تشہیر ہوئی تھی. چنانچہ یہاں کے چیف جج صاحب مرتضیٰ چودھری صاحب از خود ہمارے اسٹال پر تشریف لائے. جماعت کی طرف سے بک فیئرز میں اسلام کی نمائندگی سے بہت خوش ہوئے. اسٹال پر ڈیوٹی دینے والے تمام خادمین سلسلہ کو اپنے گھر کھانے پر دعوت بھی دی. جماعتی نمائندگان کے لیے خصوصی دعوت کا انتظام کیا. اس دوران موصوف نے بار بار اس بات کا اظہار کیا کہ اس علاقے میں جہاں مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہے, آپ نے اسلام کی نمائندگی کر کے بڑا اچھا اور اہم کام کیا. موصوف نے اپنی بیٹی کو ہمارے اسٹال سے کتب خرید کر دیں اور انٹرنیٹ پر بھی ریسرچ کر رہے ہیں. اسی طرح اور بھی لوگ ہیں یہاں انڈیا میں آسام میں جو کام جو ریسرچ کر رہے ہیں, بک اسٹالوں کا انٹرسٹ ہو رہا ہے. اسپین سے عبدالصبور نعمان صاحب کہتے ہیں, اتوار والے دن بیٹھے میں مولانا کرم الہی صاحب ظفر مرحوم کی جگہ پر تبلیغی اسٹال لگانے کا موقع ملتا رہتا ہے. اسٹال پر ایک الجزائری پروفیسر آیا, اسے کتاب القول السری اور دیگر جماعتی لٹریچر دیا. اس نے بتایا کہ اس نے یہ کتاب 3 مرتبہ پڑھ لی ہے اور وہ اپنی فیملی سمیت 6 افراد نے الجزائر میں بیعت کر لی. دنیا کے لائبریریوں کے بارے میں رپورٹ ہے, یہ ہے کہ دنیا کے 104 ممالک میں اب تک 620 سے زائد ریجنل اور مرکزی لائبریریوں کا قیام ہو چکا ہے, جن کے لیے لندن سے اور قادیان سے کتب بھجوائی گئی ہیں. غالب تعمیل و تنفیذ کی رپورٹ یہ ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب ہندی تراجم کروانے کا کام جاری ہے. کل 88 کتب میں سے 78 کتب کے ہندی تراجم شائع ہو چکے ہیں اور باقی بھی تیار ہیں. اسی طرح وزارت ارشاد کی رپورٹ بھی میں نے پڑھ لی. اسی طرح مہمان وہاں آتے ہیں, ان کے بھی اسلام پر تعارف کرایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اچھا کام ہو رہا ہے ان کے ذریعے. عربی ڈیسک کے تحت گزشتہ سال تک جو کتب اور کمپلیٹس عربی زبان میں تیار ہو کے شائع ہوئے, ان کی تعداد 178 ہے. ملفوظات کی 10 جلدوں پر مشتمل مکمل سیٹ کا عربی ترجمہ پرنٹنگ کے لیے پریس کو دیا جا رہا ہے, اور ملفوظات کی پرنٹنگ کے بعد کل شائع شدہ عربی مجلدات اور کتب وغیرہ کی تعداد 188 ہو جائے گی.
حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ کی 34 کتب کا عربی ترجمہ، اس میں تفسیر کبیر کا 10 جلدوں میں سیٹ کی سر فہرست ہیں، علاوہ ازیں نور العلوم کی بعض کتب اور دیگر بہت سی کتب کا عربی ترجمہ ہو چکا ہے جو کہ تیاری کے مراحل میں ہے۔ عربوں کے بعض تاثرات لکھے ہیں۔ ایک خاتون کہتی ہیں کہ میرا نام امی اسلام ہے، میرا جماعت سے رابطہ ایم ٹی ایل عربیہ کے ذریعے سے ہوا، ابھی تک بیعت نہیں کی۔ مجھے خط لکھا، کہتی ہیں میرا پہلا خط ہے آپ کو، کہتی ہیں کہ مجھے دعا کے ذریعے حضرت مسیح علیہ السلام کی صداقت کا یقین ہو گیا۔ دعا کے بعد خواب میں دیکھا کہ ایک امام صاحب ہیں جن کے ہاتھ میں ایک پیپر ہے جسے وہ کچھ پڑھ رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک دن ٹی وی پر مختلف چینل بدل کر دیکھ رہی تھی تو ایک چینل پر مجھے وہی امام صاحب نظر آئے جنہیں میں نے خواب میں دیکھا تھا، اور وہ حضرت مسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ تھے۔ کہتے ہیں میرا اسلام قبول فرمائیں، میرا اسلام قبول کریں اور حالات درست ہونے کے لیے دعا کریں۔ اس طرح اور سے واقعات ہیں ان کے بہت سارے عربوں کے بھی۔ مختلف انہوں نے واقعات لکھے ہیں کہ ولیت دعا کے احمدیت میں داخل ہونے کے بعد کس طرح ان کو فیض پہنچتا رہا، اور اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان پر فضل فرمایا، کس طرح ایمان میں پختگی کی باعث بنے کا باعث بنے بعض واقعات۔ رشین ڈیسک ہے، رشین زبان میں ترجمہ قرآن کریم کی نظر ثانی کی گئی ہے اور پروف ریڈنگ کے آخری مراحل میں ہے۔ پھر حضرت مسیح علیہ السلام کے کتب میں سے صرف خلافہ اور برکات الدعا کا رشین ترجمہ ہو چکا ہے، دہرائیے پروف ریڈنگ ہو رہی ہے۔ اسی طرح حقیقت الوحی کا بھی ترجمہ کیا جا رہا ہے، تذکرہ شہادتین کا بھی نصف ترجمہ ہو چکا ہے، ملفوظات کی تمام جلدوں کا ترجمہ مکمل ہو چکا ہے، دہرائی ہو رہی ہے، اور سیرت حضرت مسیح علیہ السلام مسلم معود رضی اللہ عنہ کی ہے، درائی ہو رہی ہے، ترجمہ ہو گیا ہے۔ رحمۃ للعالمین دنیا کا موسم، یہ بھی حضرت مسلم معود کا ہے، یہ بھی ترجمہ ہو گیا ہے۔ پھر میرے کچھ چھوٹی چھوٹی کتب ہیں، ان کا ترجمہ انہوں نے کیا ہے۔ حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کی کتاب ہمارا خدا اور حیات طیبہ شیخ صاحب صادق مل، اس کا بھی ترجمہ ہو گیا ہے۔ اس طرح اور بہت ساری کتب ہیں جنہوں نے اور جنہوں نے ترجمہ کیا ہے، اور رشین ویب سائٹ پہ بھی انہوں نے بہت سارے ترجمے ڈالے ہیں۔ کہتے ہیں دوران سال اس ویب سائٹ کو وزٹ کرنے والوں کی تعداد 11,200 رہی، اور یوٹیوب چینل پر الہدا نہ راہ خدا، یہ بھی چینل جو ہے بڑی تیزی سے اس بک قوم میں اپنی جگہ بنا رہا ہے۔ اب تک 115 ویڈیوز اس چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں، 71,000 مرتبہ دیکھی گئی ہیں۔ کئی 100 افراد کو سبسکرائب بھی کر رہے ہیں۔ کرگز سائٹ بھی ہے، یہ بھی 1,00,000، اس میں 1,98,715 دفعہ یہ ویب سائٹ وزٹ کی گئی، اور پیج وزٹس کی تعداد 4,32,000 سے اوپر ہے۔ بنگلہ ڈیسک ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی فضل سے
تبلیغی کام بھی کر رہے ہیں، ٹی وی پروگرام بھی دے رہے ہیں، لٹریچر کا ترجمہ بھی کر رہے ہیں، قرآن شریف کا ترجمہ بھی انہوں نے کیا ہے، اور این ٹی وی پر 52 گھنٹے کے لائیو بنگلہ پروگرام دیے انہوں نے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کی کتاب گورنمنٹ انگریزی اور جہاد اور ریویو پر مباحثہ اٹالوی اور چپٹالوی کا ترجمہ کیا گیا۔ 10 دلائل ہستی باری تعالیٰ حضرت مسلم عہد کتاب کا ترجمہ کیا گیا۔ یہ ذرا باغی کتب کا بھی ترجمہ بھی کر رہے ہیں، بس ان کو تھوڑی سی اپنی رفتار تیز کرنے کی ضرورت ہے، باقی آہستہ آہستہ ان کا کام ہو رہا ہے۔ فرینچ ڈیسک ہے، اس میں بھی تحفہ الابدال، سیرۃ الابدال، احمدی وغیرہ احمدی فرق، قاعدہ وغیرہ کا ترجمہ ہو گیا ہے، نظر ثانی کر رہے ہیں بعض کتب پر یہ، اور اس کے علاوہ خطبات کا ترجمہ اور سوشل میڈیا وغیرہ پر بھی ان کے کافی پروگرام آتے رہتے ہیں، جس سے اسلام احمدی کا تعارف دنیا میں ہو رہا ہے۔ ٹشکش ڈیسک ہے، ترکی زبان میں تذکرۃ الشہادتین، احمدی وغیرہ احمدی فرق، دافع البلاء، قانی تقریر اور واقعہ وفات بشیر، یہ کیا گیا ترجمہ اس کا۔ اس کے اور بہت سارے پروگرام ہیں، کچھ ترجمے ایم ٹی اے کے پروگرام بھی انہوں نے پیش کیے، خلافت اسلامیہ، خلافت احمدیہ، ختم وقت وغیرہ پر پروگرام بھی انہوں نے ایم ٹی اے پر پیش کیے۔ چینی ڈیسک ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ فضل ترجمے کے کام کر رہے ہیں، اور فضل خان صاحب کی کتاب اسلام میں عورت کا مقام کو چینی ترجمہ کیا ہے انہوں نے، تباہ ہوا ہے۔ اسی طرح مسیح ہندوستان میں کا ترجمہ ہو رہا ہے، یہ بادشاہ تصویر قرآن پر کام جاری ہے، مذہب کے نام پر خون اس پر بھی کام ہو رہا ہے، اور بہت ساری کتب پہ کام کر رہے ہیں۔ سواہیلی ڈیسک ہے، ان کے بھی ایم ٹی اے پر پروگرام آ رہے ہیں باقاعدہ، اسی طرح بعض کتب کا یہ ترجمہ بھی کر رہے ہیں۔ انڈونیشین ڈیسک ہے، یہ بھی مختلف پروگرام دے رہے ہیں اور کتب کا ترجمہ بھی کر رہے ہیں، مسلم صاحب کی کتب کا بھی ترجمہ کر رہے ہیں، اسی طرح خطبات کا باقاعدہ ترجمہ کرتے ہیں۔ اسپینش ڈیسک ہے، اس میں بھی اللہ کے فضل سے کام ہو رہا ہے، انہوں نے بھی بہت ساری کتب کا اسپینش ترجمہ کر دیا ہے، ازالۂ حام، دافع البلاء، درورۃ الامام، تجلیات الہیہ، حجت الاسلام، اور اس کے علاوہ مسلم اور مرزا رحمی کتب کا بھی ترجمہ کیا ہے، غیبی ہو گئی، اسی طرح خطبات وغیرہ کا ترجمہ ہی کرتے ہیں۔ فارسی ڈیسک کا بھی قیام کیا گیا ہے، اور اس میں بھی اب تک کتب 22 کتب کا، مسلم صاحب کی 22 کتب کا فارسی تک ترجمہ ہو چکا ہے۔ لیف لیٹس اور فلائرس کی تقسیم کا منصوبہ جو تھا، اس سال 107 ممالک میں مجموعی طور پر 1,17,14,000 لیف لیٹس تقسیم ہو گئے، جس سے 1,80,91,000 سے زائد افراد تک پیغام پہنچا۔ اس میں جرمنی، یو کے، ہالینڈ، آسٹریا، ڈنمارک، سوئٹزرلینڈ، ناروے، سویڈن، پرتگال، فرانس، اسپین، بیلجیم، مالٹا، فن لینڈ، چیک ریپبلک، ہنگری، پولینڈ وغیرہ شامل ہیں۔ امریکن بلاک کے ترجمہ جو ہیں درج ذیل ممالک ہیں، کینیڈا سب سے اول ہے، پھر امریکہ ہے، ٹرینیڈاڈ ہے، میکسیکو ہے، ہیٹی ہے، گواٹیمالا ہے، ڈومینیکن ریپبلک، ارجنٹائن، یوروگوئے، ہنڈرس، بیلیز، پیراگوئے، جمیکا، گیانا، بولیویا، پھر آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، فارسٹ کے ممالک ہیں، آسٹریلیا، فجی، نیوزی لینڈ، مارشل آئی لینڈ، مائکرونیشیا، افریقہ کے ممالک ہیں، بکینا فاسو، بینین،
तंजानिया, कैमरून, मडगास्कर, केन्या, चार्ड, जैम्बिया, नाइजेरिया, कांगो ब्राज़ील, कांगो किंशासा, नाइजर, मॉरिशस, घाना, गैम्बिया, सेरा लियोन, माली, जिम्बाब्वे, टोगो, लाइबेरिया, ब्रुंडी, इक्वेटोरियल गिनी, युगांडा, गिनी कोनाक्री। इसके अलावा इंडिया में भी 3 लाख से ऊपर रजिस्टर हुआ, जापान में तकसीम किया गया, बांग्लादेश में तकसीम किया गया, इंडोनेशिया में, भूटान, नेपाल वगैरह में, फिलिपाइन में भी हज़ारों में लीफलेट तकसीम हुए। नाइजेरिया के मुअल्लिम लिखते हैं, हमने 200 जमात के गिरदो नवाब में घर घर तबलीग की, पंफलेट तकसीम किए। हमारे एक पंफलेट को पढ़कर एक दोस्त अगले जुमा हमारी मस्जिद आए, इतफाक़न कहते हैं, मैं उस खाकसार इतफाक़न उस दिन जमात को तरपेश मुखालफत और हज़रत मुस्लिम अलैहि सलाम की आमद पर लेक्चर दे रहा था। उस दिन जुमा की नमाज के बाद कहते हैं मैंने उनके मुख्तलिफ सवालों के जवाब दिए। इस पर उसने कहा कि मैं इतनी जल्दी ये सब कुछ मानने को तैयार नहीं। इस पर उनसे कहा कि वो 2-3 साल जमात को देखें और मुतालिया करें, जाते हुए उनको एक किताब अहमदियत और कादियानी अज़म मुतालिया के लिए दी। इस रात कहते हैं कि मैंने अल्लाह ताला से दुआ की, मौलम साहब कहते हैं दिल की गहराई से, कि इस भाई को हदायत अता फरमाए ताकि ये लोगों की तबलीग का ज़रिया बन जाए। कहते हैं कि हैरत अंगेज़ तौर पर अगले ही दिन दोबारा आए और आते ही जमात में शामिल होने का इरादा ज़ाहिर किया। उनसे पूछा कि किस बात ने इतनी जल्दी अहमियत कबूल करने पर आमादा किया। इस पर उसने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने और किताब के मुताले ने मेरी मदद की है, चुनाचे वो बैत करके जमात में शामिल हो गए। 1 माह के अंदर ही जमात में फ़ाल हो गए, जमात की बहुत सारी कुतुब का मुताला कर रहे हैं, और एक नौजवान के ने भी उनके ज़रिए से अहमियत कबूल की है। यूके में एक यहूदी प्रोफेसर का लीफलेट के ज़रिए कबूल अहमियत का वाक़या है। कहते हैं कैम्ब्रिज में लीफलेटिंग करने के लिए गया, रिपोर्ट देने वाले कहते हैं रफीउद्दीन साहब, लीफलेटिंग से कबल मैं दुआ के लिए भी लिखा, मुझे लिख रहे हैं। फिर बारिश का मौसम था, कहते हैं बारिश में एक शॉपिंग सेंटर के बाहर लीफलेट तकसीम करने के लिए खड़ा हो गया, काफ़ी देर वहाँ खड़ा रहा, किसी ने लीफलेट लेने में दिलचस्पी का इजहार नहीं किया। कुछ देर बाद एक दोस्त स्वीन साहब मेरे पास आए और कहने लगे कि मैं कुछ देर से देख रहा हूँ कि तुम बारिश और ठंड में खड़े होकर लोगों को कुछ देना चाह रहे हो, बावजूद इसके कुछ लोग के लोग कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहे। इस पर मैंने उन्हें बताया कि मैं इस्लाम का पैगाम फैला रहा हूँ और इसको जमात का तारफ़ करवाया। इस पर कहने लगे कि मैं आप लोगों के मतलब मज़ीद सीखना चाहता हूँ, चुनाचे इसने मेरा से रबता ले लिया। कुछ देर बाद से मुलाकात की, मुलाकात के दौरान पता चला कि उसका ताल्लुक यहूदी मज़हब से है। इकनॉमिक्स के एक सीनियर लेक्चरर है, इस्लामिक फाइनेंस में एक लंबा अरसा काम किया है। सवालात के जवाब दिए गए, इसको रबता जारी रहा। बाद में इनको मुलाकात मुबलगीन से भी करवाई गई। इस्लामिक फाइनेंस में चूँकि एक लंबा अरसा उन्होंने काम किया, इसलिए इनको इस्लाम के बारे में पहले भी दिलचस्पी थी। इनको इस्लामी असूल की फ़िलासफ़ी और दीगर कुतुब भी मुताले के लिए दी गई। इनको बताया गया कि अगर आप अल्लाह ताला के हजूर सच्चे दिल के साथ दुआ करें तो अल्लाह ताला ज़रूर आपकी हक़ की तरफ रहनुमाई करेगा। चुनाचे उन्होंने लाइव खुतबात भी शुरू कर सुनना शुरू कर दिए, ख़त भी लिखना शुरू कर दिए मुझे, और दुआ भी की, बात ख्वाबें देखीं। एक ख्वाब में देखा कि हर तरफ जंग का सामान है, बमों और गोलियों की बरसात गुजर हो रही है, ज़िंदगी मौत की जंग चल रही है। इस दौरान कहते हैं मुझे कहा जाता है कि जिस शख्स ने तुम्हें इस्लाम अहमदियत का पैगाम दिया है उसके करीब चले जाओ और जिस तरफ वो जाए उसी तरफ तुम चले जाओ। ये ख्वाब देखकर तसल्ली हो गई और उन्होंने 1 साल तक तहकीक करने के बाद फिर बैत कर ली। इस्लाम अहमदिया,
اور ابھی بھی قائم ہیں. بیعت کے بعد کافی مخالفت کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑا ہے, ان سے گھر والوں نے تعلقات توڑ لیے, یونیورسٹیوں میں لیکچر دیتے تھے, یونیورسٹیوں نے کانٹریکٹ ختم کر دیے, پھر بیمار تھے بیچاروں کا, کینسر تھا وہ بھی پھیل گیا, بہت سی آزمائشوں سے انہیں گزرنا پڑا, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ شکر گزاری کے جذبات ہی رکھتے رہے اور تبلیغ کا شوق پورا کرتے رہے اور احمدیت پر قائم رہے. ریویو آف ریلیجنس, اس کا حضرت مسیح علیہ السلام نے اس رسالے کا اجرا فرمایا تھا, پہلا شمارہ 1902 میں شائع ہوا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس رسالے کو 121 سال ہو چکے ہیں. اب یہ انگریزی, جرمن, فرینچ اور اسپینش زبان میں شائع ہو رہا ہے, اور اس سال 2,01,000 سے اوپر کی تعداد میں پرنٹ ہوا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ریویو ریلیجن کو بین الاقوامی پبلشنگ باڈیز اور سینئر میڈیا ڈائریکٹرز ایک انتہائی معتبر اشاعت کے طور پر تسلیم کرتے ہیں. پروفیشنل پبلشنگ ایسوسی ایشن یو کے میں ایک نیشنل ادارہ ہے جو ملکی سطح پر پبلشرز کی نمائندگی کا جائزہ لیتا ہے, اور یو کے حکومت کے ساتھ ساتھ دیگر اداروں کے ساتھ بھی مل کر کام کرتا ہے. اس نے اپنی کئی نیشنل کمیٹیوں یا پینلز میں ریویو آف ریلیجنس کو شامل کیا. ریویو آف ریلیجنس کو نیشنل ایوارڈز کے لیے بطور جج منتخب کیا گیا تاکہ نیشنل سطح پر میگزینس میں بہترین مصنفین اور ایڈیٹرز کا انتخاب کیا جا سکے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کا بہت زیادہ ایکسپوجر دنیا میں اب ہو رہا ہے, علاوہ اس کے جماعت کے افراد بھی پڑھ رہے ہیں. الفضل انٹرنیشنل ہے, اس کا اجرا 1994 میں افترودہ کی شکل میں ہوا تھا یہاں سے, پھر اس کے بعد 2019 میں اس کو میں نے 2 ہفتے میں 2 شمارے کر دیا تھا. اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے روزنامہ ہو چکا ہے اور اس میں اب ہر ماہ پہلے اور تیسرے اتوار کو بچوں کا الفضل بھی شائع ہوتا ہے, خصوصی نمبر بھی سمیت اس کے 149 شمارے شائع ہوئے. پاکستان میں الفضل کی ویب سائٹ پر پابندی عائد کی گئی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے دوران سال ویب سائٹ, ٹویٹر, فیس بک وغیرہ کے ذریعے 7,26,00,000 سے زائد لوگوں تک پیغام پہنچا. الحکم افترودہ ہے, یہ بھی آن لائن اور طبع شدہ حالت میں پہنچتا رہتا ہے, مختلف لائبریریوں میں جاتا ہے. اس میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اشاعت میں اس کے اضافہ ہو رہا ہے. انٹرنیشنل ٹرانسلیشن اینڈ ریسرچ آفس ہے, اس شعبہ کے تحت جو کام ہوئے ہیں, صحیح بخاری کی شرح, سید حضرت زین العابدین ولی اللہ شاہ کا انگریزی ترجمہ جاری ہے, اور فقہ المسیح کا ترجمہ مکمل ہو چکا ہے, مجموعہ اشعارات اشتہارات جلد اول کا انگریزی ترجمہ مکمل ہو چکا ہے, امامۃ البشرا کا ترجمہ کیا جا رہا ہے, قول السری کا انگریزی ترجمہ ہو رہا ہے, اور 5 والیوم کمنٹری کا انگریزی سے عربی میں ترجمہ کیا گیا تھا, اس کی ترجمہ کی چیکنگ اور پروف ریڈنگ کی جا رہی ہے. اسی طرح بدری صحابہ پر اور خلفائے راشدین پر جو میرے خطبات ہیں ان کا مجموعہ تیار کر کے ان کو بھی ترجمہ کیا جا رہا ہے. اسی طرح اور بہت ساری کتب ہیں جو یہ ان کا ترجمہ کر رہے ہیں. مخزن تصاویر ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اچھا کام کر رہا ہے. اب تک ان کے ریکارڈ میں 13,30,000 سے اوپر تصاویر ہیں, اور ویب سائٹ پر 801 تصاویر کا اضافہ کیا ہے, سوشل میڈیا پر آتی ہیں. تحریک وقف نو ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس وقت دنیا بھر میں واقفین نو کی کل تعداد 80,600 ہے, جس میں 47,222 لڑکے اور 33,378 لڑکیاں ہیں. اس سال نئی درخواستیں جن پر والدین کو ابتدائی منظوری بھجوائی گئی ہے,
इनकी तादाद 3688 है और अपनी तौर पर इनके फैसले हो चुके हैं जिनके, वो 2600 है। इनमें 15 साल से ज़ायद उम्र के वाकफी नौ की तादाद 39,000 से ऊपर है, जिनमें 24,000 लड़के और 14,000 लड़कियां हैं। पाकिस्तान 35,000 वाकफी नौ हैं, फिर जर्मनी है, फिर यूके है, फिर इंडिया है, कनाडा वगैरह हैं। अफ्रीकन ममालिक में वाकफी नौ शामिल होने के लिहाज से घाना से फहरिस्त है, जहाँ वाकफीन की तादाद 1780 है। इनमें भी 959 लड़के और 821 लड़कियाँ हैं। इसी तरह यूनिवर्सिटी और कॉलेज जाने वाले भी हैं और बाज़ कामों पर लग गए हैं, बाज़ जमाती काम भी कर रहे हैं वाकफीन नौ अब अपने प्रोफेशनल ज़िंदगी में आके। एमदी आर्काइव रिसर्च सेंटर है, ये तबरकात हज़रत मसीह अलैहि सलाम और खुलफा को महफूज करने का काम इनके सुपुर्द है। हज़रत खलीफ़त मसीह अव्वल से मुतल्लिक डोगरा राज के ज़माने के शाही दस्तावेज़ात जम्मू से हासिल किए गए और महफूज किए गए। बहुत से पुराने अखबारात, हज़रत मुस्लिम मौत की पुरानी तस्वीर और मवाद हासिल किया गया, महफूज किया गया। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से ताल्लुक़ रखने वाले मुहक्किकीन को आर्काइव का तारुफ करवाया गया, उन्हें जमात पर तहकीक पर आमादा किया गया। इसी तरह और बाज़ काम कर रहे हैं ये। फिर मरकज़ी शोबा आईटी है, ये भी अल्लाह ताला के फज़ल से अब अच्छा काम कर रहा है। अब इन्होंने ग़ुलाम कादर शहीद आईटी रिसर्च लैब अफ्रीका में कायम की है, नाइजेरिया में, घाना और नाइजेरिया में कायम हुआ है। इसी तरह ये मुख्तलिफ शोबाजात को रहनुमाई भी करते रहते हैं और अल्लाह ताला के फज़ल से अच्छा काम कर रहे हैं। प्रेस एंड मीडिया ऑफिस है, ये भी अल्लाह ताला के फज़ल से अब काफ़ी अच्छा काम कर रहा है और दुनिया के मुख्तलिफ चैनल्स, टीवी चैनल और रेडियो से इनका राबता है और जमात के बारे में ख़बरें भी शाया होती रहती हैं या चैनल्स पर दिखाई जाती हैं। दौरान साल इनकी कई यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स का विज़िट किया गया, इस्लाम पर 6 लेक्चर भी इनके ज़रिए से इनके स्टाफ ने दिए। मुख्तलिफ ममालिक के मीडिया की रहनुमाई भी ये लोग करते रहते हैं। अल इस्लाम वेबसाइट है, इस साइट वेबसाइट पर मलफूजात और तफसीर कबीर के जदीद कंप्यूटराइज एडिशन का इजाफ़ा किया गया। ऑनलाइन कुरान और मोबाइल ऐप्स में ख़त मंजूर का इजाफ़ा हुआ। ऑनलाइन कुरान में अंग्रेज़ी उर्दू लफ्ज़ी तर्जमा शामिल किया गया। सही बुखारी और अरबी तफसीर कबीर शामिल की गई। हर आयत के साथ मुतल्लिका तर्जमतुल कुरान क्लास का वीडियो लिंक शामिल कर दिया गया है। म्यांमार ज़ुबान में तर्जमा कुरान का इजाफ़ा किया गया है। मोबाइल ऐप में तफसीर सगीर शॉर्ट कमेंट्री 5 वॉल्यूम कमेंट्री का इजाफ़ा किया गया। ओपन कुरान सर्च इंजन में लेन लेक्सिकॉन और लफ्ज़ी तर्जमे का इजाफ़ा किया गया। ब्राहिम अहमदिया समेत 58 नई अंग्रेज़ी कुतुब एप्पल, गूगल, अमेज़ोन पर शाया की गई। अब तक कुल 150 कुतुब शाया की जा चुकी हैं। कुल 356 अंग्रेज़ी और 1000 उर्दू कुतुब वेबसाइट पर दस्तयाब हैं। खुतबात जुमा जो हैं मेरे 20 ज़मानों में आडियो और वीडियो में दस्तयाब हैं। तकारीर और कुतुब और प्रेस रिलीज़ वगैरह भी दस्तयाब हैं। MTA इंटरनेशनल ये वॉलंटियर अक्सर हैं और बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, सिवाय एक स्टाफ में शायद एक कमर भी। MTA इंटरनेशनल है, इसके मैनेजमेंट बोर्ड में कुल 16 डिपार्टमेंट हैं, कुल 506 कारकुनान इसमें काम कर रहे हैं। अब तोयता पर 279 मर्द और 154 ख्वातीन हैं, जबकि 79 बाकायदा जमाती पेरोल पे हैं, अलाउंस ले रहे हैं। अल्लाह ताला के फजल से दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों
के लिए एम टी ए के 8 चैनल 24 घंटे की नशियात पेश कर रहे हैं। इन 40 चैनल्स पर इस वक्त 23 मुख्तलिफ ज़बानों में रवां तर्जमे नशर किए जा रहे हैं, जिनमें अंग्रेज़ी, अरबी, फ्रांसीसी, जर्मन, बंगला, स्वाहिली, अफ्रीकन अंग्रेज़ी, इंडोनेशियन, तुर्की, बल्गारियन, स्पेनिश, बोस्नियन, डच, जापानी, मलयालम, तमिल, रूसी, पश्तो, फारसी, सिंधी, चुई, जरोबा और हौसा ज़बानें शामिल हैं। दौरान साल एम टी एशिया के 2 चैनल्स एम टी ए 6 एशिया और एम टी ए 7 एशिया की स्ट्रीमिंग सर्विस का आगाज़ किया गया। अब दुनिया भर में चैनल 24 घंटे ऑनलाइन मयसर हैं। एम टी ए 6 एशिया पर फॉर ईस्ट, इंडोनेशिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और रूस के ममालिक के लिए प्रोग्राम नशर किए जाते हैं, जबकि एम टी ए 7 एशिया पर पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और नेपाल के लिए इन ममालिक की इलाकाई ज़बानों में प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं। दौरान साल नाइजेरिया और सेरा लियोन में एम टी ए के 2 नए स्टूडियोज़ का आगाज़ हुआ। इसके अलावा इंडोनेशिया में जदीद सहूलतों से मुजयन 3 मंजिला नए स्टूडियोज़ ने काम शुरू कर दिया है। अब यहाँ इंडोनेशियन ज़बान में मयारी प्रोग्राम तैयार किए जा रहे हैं। यूके और यूरोप में स्काई प्लेटफॉर्म पर एम टी ए की हाई डेफिनेशन नशरियात HD की टेस्ट ट्रांसमिशन जारी थी, अब बाकायदा तौर पर HD नशरियात का आगाज़ कर दिया गया है। अफ्रीका में एम टी ए की बैरूनी ब्रॉडकास्टर के लिए ट्रेनिंग की सहूलियात भी हैं। गुज़श्ता साल से अफ्रीका के मुख्तलिफ मीडिया तंजीमों और ब्रॉडकास्टर्स की ख्वाहिश पर एम टी ए इनको तरबियत फराहम कर रहा है। यह सिलसिला दौरान साल भी जारी रहा। इसके अलावा दीगर कई इदारे अपने अमला को ट्रेनिंग के लिए हमारे स्टूडियोज़ भिजवाते हैं। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के ज़रिए एम टी ए को अफ्रीका के मीडिया तंजीमों और ब्रॉडकास्टर्स के मबैन एक खसूसी मुकाम हासिल हुआ है। अफ्रीका के मुख्तलिफ ममालिक के नेशनल चैनल्स पर एम टी ए के प्रोग्राम पेश किए जाने का सिलसिला जारी है। इनके ज़रिए इस्लामी तालीम और जमात की आलमी खिदमात पर रोशनी डाली जाती है। दौरान साल गैम्बिया के मुख्तलिफ लोकल TV चैनल्स पर 78,000 घंटे से ज़ायद दौरानिया के 15,373 प्रोग्रामों के ज़रिए इस्लाम अहमदियत का पैगाम पहुँचाया गया। एम टी ए अफ्रीका मुख्तलिफ ज़बानों में ये चल रहा है और एम टी अफ्रीका की ब्रांचेज़ की तादाद भी 12 हो चुकी है। ये ब्रांचेज़ घाना, गैम्बिया, माली, आइवरी कोस्ट, केनिया, तंजानिया, युगंडा, मायोटी आइलैंड, रवांडा, नाइजेरिया, बेनिन, सेरा लियोन और मॉरिशस में हैं और बाद जगहों पर नए स्टूडियो भी कायम हो रहे हैं। अल्लाह ताला की फज़ल से अच्छा काम हो रहा है। एम टी ए के ज़रिए से बातें भी होती हैं। अमीर साहब फ्रांस लिखते हैं कि स्ट्रासबर्ग में एक मुकामी फ्रांसीसी दोस्त ने इस्लाम कबूल किया। इसने जमात अहमदिया के बारे में YouTube पर एम टी ए फ्रांसीसी नशरियात में से एक प्रोग्राम के ज़रिए पता लगाया। 10 साल तक ये साहिब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में मुसलमानों के अकीदे पर शक में रहा। चुनाचे जैसे ही उसे एम टी ए चैनल का पता चला, उसके दिल ने सच्चाई को कबूल कर लिया। बैत करने के बाद उसने अपने इर्द गिर्द तबलीग शुरू कर दी और इसकी तबलीग से नवंबर 2022 को इसकी अहलिया और बड़े बेटे ने भी अहमियत कबूल कर ली। कैमरून के एक दूरदराज गांव के रहने वाले डीगा सलमान साहब ने बयान किया कि मैं केबल के ज़रिए MTL अरबिया देखता रहता हूं। मैं सेकेंडरी स्कूल में टीचर हूं। गुज़श्ता साल UK का सारा जलसा मैंने MTA के ज़रिए से देखा। दूसरे रोज़ गैर मुस्लिम मेहमानों के तबसरे जमात के मतलब से सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई कि जमात अहमदिया दुनिया में सही इस्लामी तालीम पेश कर रही है। तीसरे दिन मेरे लिए दिलजीद दिलचस्पी का बायस हुआ कि मैंने देखा कि इमाम जमात अहमदिया अपने पैरोकारों से बैत ले रहे हैं और सारी दुनिया से लोग इसमें शामिल हो रहे हैं। इस नज़ारे ने मुझे याद कराया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हुक्म था कि लोगों से बैत लें और आप मुसलमान होने वालों से बैत किया करते थे। चुनाँचे उसी वक्त मैं केबल ऑफिस गया और वहाँ से जमात का रबता नंबर लिया जो मौलाना अबूबकर साहब का था। इस तरह मेरा जमात से रबता हुआ और मैंने मज़ीद मालूमात लीं, दिल की तसल्ली हुई तो अल्लाह ताला ने खाकसार को फैमिली के साथ जमात में शामिल होने की तौफीक अता फरमाई। इस साल फ्रेंच नजाद एक दोस्त सलीम साहब हैं, स्ट्रासबर्ग में बस के बारे में पता लगा। उन्होंने अपने दोस्तों से राय तलब की तो उन्होंने कहा कि ये लोग मुसलमान नहीं हैं, इनसे बच के रहना। मौसूफ़
एम टी ए पर प्रोग्राम देखा था उसमें, इस पर उसका कैसा गहरा असर हुआ था। चुनाचे उन्होंने दोस्तों की बात नहीं मानी, तजस्सुस था, कहने लगे कि बावजूद इसके एक लोगों ने रोका था नमाज जुमा पर, उन्होंने आना शुरू कर दिया चुनाचे हमारी मस्जिद में। चुनाचे इनके साथ तबलीगी शुरू हुई, सवाल जवाब होते रहे, उन्होंने जमात अहमदिया की तालीमात से इतफाक़ करते हुए बैत कर ली। अहमदियत की बात बताया कि मैं 17 साल पहले ईसाइत से इस्लाम में दाखिल हुआ था, मुझे इस्लाम की तालीम तमाम तालीमात से इतफाक़ था, सिर्फ हयात मसीह के अकीदे पर कुछ तहफ़ात थे। इन सवालात को लेकर मैं तमाम मुसलमानों के फ़िरकों के पास गया, लेकिन कोई भी मुझे तसली बख्श जवाब नहीं दे सका। मैं इस अकीदे की वजह से बहुत परेशान रहता था, लेकिन मुझे जमात अहमदिया में इसका जवाब मिल गया जब मैंने एम टी ए पर वफात मसीह पर मबनी प्रोग्राम देखे और मस्जिद आकर सवालात करने का मौका मिला, तो मेरे दिल को तसली हुई कि यही इस्लाम की हकीकी तालीमात हैं। और फिर उन्होंने अल्लाह ताला से बैत कर ली। अहमदिया रेडियो स्टेशंस, जमात अहमदिया के अपने रेडियो स्टेशन की तादाद 25 है, माली में 15, बुर्किना फासो में, सियेरा लियोन में, तंजानिया, गैम्बिया, कांगो किनशासा, और इसके ज़रिए से अल्लाह ताला के फजल से पैगाम पहुँच रहा है और दुनिया में हज़ारों लाखों लोग इसके ज़रिए से इस्लाम और अहमदिया पैगाम सुन रहे हैं। जर्मनी में 3 रेडियो स्टेशन का क़याम हो चुका है, अरबी रेडियो स्टेशन का नाम अलहमदिया सौत अल इस्लाम है, तुर्क रेडियो स्टेशन का नाम सदाए इस्लाम अहमदियत है, जर्मन रेडियो स्टेशन का वॉइस ऑफ इस्लाम है। दौरान साल इन तीनों रेडियो स्टेशन पर 778 घंटे प्रोग्राम मुख्तलिफ हुए। वॉइस ऑफ इस्लाम यूके, ये सबसे पहले शुरू हुआ था यहाँ यूरोप में, इसकी रेडियो यूके की तौसी हुई है। और दौरान साल यूके के मज़ीद 3 शहरों कार्डिफ, लीड्स और कोवेंट्री में वॉइस ऑफ इस्लाम की कवरेज शुरू की गई है। इस तरह अब ये नशरियात 9 शहरों में सुनी जा सकती हैं, कमल अजीम, लंदन, ब्रैडफोर्ड, एडमरा, लंदन, डेरी, मैनचेस्टर और ग्लासगो में ये नशरियात जारी थी। यूके के इदारा ऑफकॉम के मुताबिक इसकी कवरेज 5.8 मिलियन घरानों और अंदाजन 15 मिलियन अफराद तक है। वॉइस ऑफ इस्लाम बहुत मकबूल हो रहा है अल्लाह ताला के फजल से, और इस्लामी तालीम का भी लोगों को पता लग रहा है। अहमदिया रेडियो के ज़रिए से अल्लाह ताला के फजल से बैतें भी हो रही हैं अफ्रीका में भी और जगहों पर भी। इसके ज़रिए से ख़ुद लोगों में, अहमदियों में भी नुमायाँ तब्दीलियाँ भी पैदा हो रही हैं। मसलन के एक सेंट्रल अफ्रीका के मुबल्लिग कहते हैं कि एक रोज़ हमारे मुबल्लिग ने रेडियो पर हुकूक़ुल इबाद के मौजू पर प्रोग्राम किया और मियां बीवी के हकूक़ बयान किए। एक ईसाई फैमिली इस प्रोग्राम को सुन रही थी। इस फैमिली ने कुछ अरसे बाद मुबल्लिग सिलसिला को फ़ोन किया और कहा कि आपने मियां बीवी के जो हकूक़ इस्लाम की रूह से बयान किए थे, इसके बाद हमारे मुल्क में अब कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, हमारे घर में अब कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, इससे पहले हमारा घर जहन्नम बना हुआ था। हम आपका रेडियो प्रोग्राम मुस्तकिल सुनते हैं, हम जमात अहमदी का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपके प्रोग्राम ने हमारे दरमियान सुलह करवा दी। सिर्फ अपनों पर नहीं असर हो रहा बल्कि गैर भी इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। अब अहमदियों को सोचना चाहिए कि उनको किस कदर फ़ायदा उठाना चाहिए और अपने घरों को जन्नत नज़ीर बनाना चाहिए। अखबारात में जमाती ख़बरों और मज़ामीन की तादाद के बारे में लिखा है कि 67 ममालिक से जो रिपोर्टें आई हैं उसमें 2900 अखबारात और रसाइल और 1494 जमाती मज़ामीन 2900 अखबारात और रसाइल ने 1494 जमाती मज़ामीन आर्टिकल और ख़बरें शाया की हैं और इनके पढ़ने वालों की तादाद 22,57,68,000 है। एम टी ए इंटरनेशनल
24 घंटे की नशियात के अलावा 70 ममालक में ٹی وی اور ریڈیو چینل پر بھی جماعت کو اسلام کا پر امن پیغام پہنچانے کی توفیق مل رہی ہے۔ اس سال 3,266 ٹی وی پروگراموں کے ذریعے 2,448 گھنٹے وقت ملا، اس طرح ریڈیو کے ذریعے سے وقت ملا۔ انٹرنیشنل ایسوسیشن آف احمدی آرکیٹیکٹس، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حسن سے اپنا کام کر رہے ہیں۔ اچھا، مرکزی شعبہ اے ایم جے کے تحت بھی کام ہو رہا ہے، ان کے بھی آرکیٹیکٹ جو ہیں وہ مختلف ملکوں میں جا کر جماعتی عمارات کی نقشے وغیرہ بناتے ہیں، ان کو رہنمائی کرتے ہیں۔ سینٹرل لیگل ڈپارٹمنٹ ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے قانونی مشورے دیتا ہے، اچھے کام کر رہا ہے۔ مجلس نصرت جہاں ہے، اس کے تحت افریقہ کے 13 ممالک میں 37 ہسپتال اور کلینک قائم ہیں، ان میں 42 مرکزی ڈاکٹرز، 37 لوکل اور 8 وزٹنگ ڈاکٹرز خدمت میں مصروف ہیں۔ گزشتہ سال 500,000 سے زائد مریضوں کو علاج معالجہ کی سہولت مہیا کی گئی۔ لائبیریا میں ایک کلینک کا کاکاٹا کے مقام پر اجرا زیر کارروائی ہے۔ افریقہ کے 12 ممالک میں ہمارے 616 پرائمری اور مڈل اسکولز اور 10 ممالک میں 80 سیکنڈری اسکولز کام کر رہے ہیں، جن میں 18 مرکزی اساتذہ خدمت کر رہے ہیں۔ یہاں بھی نصر جہاں بورڈ یو کے میں بنایا گیا تھا، اس میں مختلف ممبران ہیں، یہ بھی ہسپتالوں وغیرہ کی اور اسکولوں وغیرہ کی لیے پروگرام جو بناتے ہیں مدد کرنے میں کافی اچھا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ان ہمارے ہسپتالوں کے ذریعے تھے آنکھوں کے فری آپریشن ہوئے، اور نادار لوگوں کے اب تک اس پروگرام کے ذریعے 20,000 سے زائد افراد کے فری آپریشن ہو چکے ہیں۔ فری میڈیکل کیمپس لگائے جاتے ہیں، 37 ممالک میں 776 فری میڈیکل کیمپ لگائے گئے۔ 2,02,000 سے اوپر مریضوں کو مفت دوائیاں تقسیم کی گئیں۔ اس میں بہت سارے افریقہ کے ممالک ہیں۔ خون کے عطیات کے ذریعے سے بھی مفت خون مہیا کیا جاتا ہے ضرورت مندوں کو۔ ہیومینٹی فرسٹ کے ذریعے سے بھی انسانیت کی خدمت کی جا رہی ہے۔ 64 ممالک میں ہیومینٹی فرسٹ رجسٹر ہو چکی ہے، اس کے تحت بھی اب ہسپتال وغیرہ بھی باقاعدہ کام شروع کر دی ہیں، صرف ہنگامی مدد نہیں بلکہ مستقل بنیادوں پر بھی یہ کام کر رہے ہیں۔ چیریٹی واک کے ذریعے سے ان کے لیے رقمیں بھی اکٹھی کی جاتی ہیں۔ قیدیوں سے رابطہ اور ان کی خبرگیری کا بھی انتظام ہے۔ مجموعی طور پر 14,586 قیدیوں سے رابطہ کیا گیا اور ان کی ضروریات پوری کی گئیں۔ 11 ممالک میں 21 قیدیوں نے احمدیت میں داخل ہونے کی توفیق پائی، اور اس طرح ان سے بھی رابطے کیے جا رہے ہیں، ان کو بھی اسلام کی تعلیم کے متعلق بتایا جا رہا ہے۔ نوعین سے رابطے کی بحالی کی رپورٹ یہ ہے کہ کیمرون نے 12,437 نوعین سے رابطہ کیا، سینیگال نے 8,760، نائجر میں 5,074، کونگو کنشاسا میں 2,900، بوکینا فاسو میں 2,300، بینین میں 2,200، تنزانیہ میں دوران سال 1,900 نوعین سے رابطہ ہوا، آئیوری کوسٹ میں، نائجیریا، سیرالیون، کینیا، گینی بساؤ، مڈغاسکر، کانگو برازیل، گینی کناکری، لائبیریا وغیرہ، گھانا، یوگنڈا، کیمبیا، ایشیا میں بنگلہ دیش، ہندوستان، انڈونیشیا اور ملیشیا نوعین سے رابطے ہوئے۔ یو کے میں بھی 161 نوعین سے رابطہ ہوا، اور اللہ تعالیٰ سے دوبارہ ان کو جماعتی نظام کا حصہ بنایا گیا۔ نوعین کے لیے تربیتی اور کلاسز ریفریشر کورس منعقد کیے گئے۔ 91 ممالک سے موصولہ رپورٹ کے مطابق دوران سال 41,177 تربیتی کلاسز اور تعلیمی کلاسز اور ریفریشر کورسز کا انعقاد ہوگا، اور 1,10,000 سے زائد شاملین تھے، اور
क्लासेस में 1,246 इमामों को ट्रेनिंग दी गई। इस साल अल्लाह ताला के फजल से जो अल्लाह ताला ने जमात अहमदिया को फल अता फरमाए हैं, जो बेहतरें अता फरमाई हैं, उनकी तादाद 217,168 है। गुज़श्ता साल की नस्बत 40,332 का इजाफ़ा है। 114 ममालिक से 430 से ज़ायद अकवाम के लोग जमात में दाखिल हुए। नाइजेरिया में सबसे ज़्यादा बहते हैं 41,000, गिनी कुनाकरी है, फिर कॉन्गो ब्राज़ील है, गिनी बसाओ है, फिर कैमरून है, सेनेगाल है, तंजानिया है, लाइबेरिया, कॉन्गो किंशासा, सिरा लियोन, टोगो, गैम्बिया, घाना। बुर्किना फासो में बहते हैं माली, नाइजर, बेनिन, आइवरी कोस्ट, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, रवांडा, चाड, केनिया, युगंडा, ब्रुंडी, जिम्बाब्वे, साउथों में मडगास्कर, अफ्रीका के अलावा जो ममालिक हैं मलावी, जैम्बिया, सोमालिया, अल्जीरिया, इक्वेटोरियल गिनी, इथोपिया, मॉरिशस, मिस्र, गैबून, लेसोथो, मॉरिटानिया, साउथ अफ्रीका, स्वाज़ीलैंड, मराकश, कमरूज आइलैंड, रियूनियन आइलैंड, केप वर्डे आइलैंड, यहाँ भी बहते हुई हैं, इंडोनेशिया, इंडिया, बांग्लादेश, फिलिपाइन, मलेशिया, नेपाल, किर्गिस्तान, तुर्की, कजाकिस्तान, कंबोडिया, श्रीलंका, कवाबीर, फिर इसके अलावा थाईलैंड, भूटान, चाइना, जापान, रशिया, म्यांमार, यहाँ बहते हुए हैं। यूके में भी बहते हुए हैं इस साल 153 के करीब। फिर जर्मनी है, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, स्पेन, नॉर्वे, बेल्जियम, आयरलैंड, अल्बानिया, ऑस्ट्रिया, अजरबैजान, बल्गारिया, डेनमार्क, फिनलैंड, यूनान, इटली, कोसोवो, पोलैंड, पुर्तगाल, स्लोवेनिया। नॉर्थ अमेरिका में कैनेडा में दौरान साल 88 बहते हैं। हेटी, फिर अमेरिका, डोमिनिकन रिपब्लिक, बेलीज, जमैका, हंडुरस, ग्वाटेमाला, ट्रिनिडाड, टोबागो, मेक्सिको, कैमन आइलैंड, फिर साउथ अमेरिकन ब्लॉक में पैराग्वे, गियाना, बोलीविया, फ्रेंच गियाना, पेरो, पनामा, ब्राज़ील, अर्जेंटाइन, कोलंबिया, सुरीनाम, वेनेजुएला, फिजी, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, मार्शल आइलैंड, माइक्रोनेशिया, गुआम और इस तरह बहुत सारे तकरीबन दुनिया के हर मुल्क में अल्लाह ताला ने बहतें अता फरमाई हैं। इंशाअल्लाह ताला कल आलमी बैत में इसका मज़ीद ज़िक्र होगा। ये वाक़ियात भी इसके बहुत सारे हैं, बयान करना तो मुश्किल है। अमीर साहब तंजानिया लिखते हैं, डोडोमा रीजन के गांव से अब्दुल्ला साहब हमारी मस्जिद आए और जमात के बारे में मालूमात हासिल करने की ख्वाहिश कही कि उन्होंने बताया कि वो पहले भी इस मस्जिद के सामने से गुजरे हैं लेकिन कभी अंदर आने का इत्तेफाक नहीं हुआ। आज इनके दिल में डाला गया कि वो मस्जिद के अंदर आएँ। वहाँ मौजूद मुबल्लिग और मुअल्लिमीन ने उन्हें तफसील से जमात के अकायद का तारुफ करवाया, सवालात के जवाब दिए। इसके बाद भी वो मुतअद्दिद बार मस्जिद आते रहे।
اور اپنے علماء کی طرف سے جماعت پر ہونے والے اعتراضات کے جوابات حاصل کرتے رہے. جب ان کو تسلی ہو گئی کہ جماعت احمدیہ سچی ہے تو انہوں نے بیعت کر کے جماعت میں شمولیت اختیار کر لی اور اپنے علاقے میں بھی تبلیغ شروع کر دی. بیعت کرنے سے قبل اس علاقے میں غیر جماعت مسلمانوں کی مسجد بن رہی تھی. عبداللہ صاحب اس کے چندے کے موصول تھے, اس وجہ سے پہلے ہی اہل علاقہ میں اس کی نیکی اور شرافت مشہور تھی. انہوں نے ہمارے مبلغ کو وہاں تبلیغ کرنے کی دعوت دی اور لوگوں کو اکٹھا کیا. ان لوگوں کے ساتھ غیر جماعت عالم بھی موجود تھے. گفتگو کے دوران غیر جماعت عالم نے کہا, میرے پاس تو احمدیوں کی باتوں کا کوئی جواب نہیں ہے, ہر کسی کو اپنا فیصلہ کرنے کا اختیار ہے. اس پر وہاں موجود 39 احباب نے بیعت کر کے جماعت میں شمولیت اختیار کر لی. کم از کم مولوی وہاں کے اتنے ایماندار ہیں کہ جو اظہار ہے حقیقت کا وہ کر دیتے ہیں, پاکستانی مولویوں کی طرح نہیں ہیں. اسی طرح مائکرونیشیا میں بھی ہے واقعات, کانگو برازیل میں مختلف جگہوں پہ واقعات ہیں بے شمار, بیان کرنا تو اس وقت مشکل ہے. کانگو برازیل میں پگمیز کی بیتیں ہیں, وہاں مولم سب کہتے ہیں ہم پگمیز کے قوم. وہ باندہ میں تبلیغی غرض سے گئے لیکن گاؤں والوں نے ہمارے ساتھ تعاون نہ کیا, صرف ایک عورت کو ہم نے تبلیغ کی اور وہاں سے پھر دوسرے گاؤں چلے گئے. کچھ دنوں کے بعد ایک پرانی جماعت سے ایک لڑکا ہمارے پاس آیا جس کا تعلق بھی پگمیز کے خاندان سے ہے. اس نے کہا کہ ہمیں پتہ چلا کہ آپ ہمارے خاندان کے دوسرے افراد کو تبلیغ کرنے کی غرض سے گئے تھے لیکن انہوں نے آپ سے تعاون نہیں کیا, تو ہم آپ سے اس پر معافی مانگنے آئے. ہم نے ان کو سمجھا دیا کہ جب بھی جماعت احمدیہ کے مشنری آپ کے پاس آئیں تو آپ نے ان کی بات غور سے سننی ہے, کیونکہ احمدی ہی تو ہیں جو ہماری بات کو سنتے ہیں اور ہماری تکالیف کا خیال رکھتے ہیں. جتنا پیار محبت ہمیں ان سے ملا ہے کسی سے آج تک نہیں ملا. چنانچہ جب دوسرے دفعہ ہم وہاں پر گئے تو سارا گاؤں اکٹھا ہو گیا اور تبلیغ اور مجالس سوال و جواب کے بعد 23 افراد نے بیعت کر کے جماعت میں شمولیت اختیار کر لی, اور پھر یہ لوگ ہمیں اپنے خاندانوں کے دوسرے دیہات میں تبلیغ کی غرض سے ساتھ لے کر گئے. اور اللہ کے فضل سے اب تک 27 دیہات میں 462 بیعتیں ہو چکی ہیں. خوابوں کے ذریعے سے بھی اللہ تعالیٰ رہنمائی کرتا رہتا ہے, اس میں بھی بے شمار لوگوں کے واقعات ہیں, ان کا بیان کرنا تو مشکل ہے. کہتے ہیں کہ ایک دن مالی سے مبلغ لکھتے ہیں, سکاسو ریجن کا ایک واقعہ ہے, ایک مشن ہاؤس میں ابو بکر صاحب بیعت کرنے کے لیے آئے. کہنے لگے کہ وہ ریڈیو احمدیہ سنا کرتے تھے لیکن کبھی بیعت کرنے کی جانب دل مائل نہیں ہوتا تھا. کہتے ہیں کل رات میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک سفید گھوڑا آسمان کی بلندیوں میں اڑ رہا ہے جس پر ایک نہایت خوش لباس بزرگ سوار ہیں جنہوں نے امامہ پہنا ہوا ہے, اور آسمان سے آواز آ رہی ہے کہ یہی اس زمانے کے امام ہیں, ان کی بیعت کرو. اس کے بعد ان کی آنکھ کھل گئی اور دل مطمئن تھا. جب انہیں حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر دکھائی گئی تو کہنے لگے کہ بالکل کل رات اسی بزرگ کو انہوں نے خواب میں دیکھا تھا. چنانچہ وہ بیعت کر کے جماعت میں داخل ہو گئے. کانگو کنشاسا سلمان فانی صاحب مشنری ہیں لوکل, کہتے ہیں بندونو شہر میں ایک کلاریس نامی بیوہ خاتون ہے جس کے شوہر کی وفات کو 5 برس ہو چکے ہیں. کہتی ہے کہ بار بار ان کے مرحوم خاوند اس کو خواب میں آ کر تلقین کرتے تھے کہ اسلام قبول کر لو. اس کے ساتھ ساتھ وہ خواب میں ایک بزرگ کی زیارت بھی کرتی. چنانچہ ایک دن مشن ہاؤس آئی اور دیوار پر لگی ہوئی میری تصویر جو انہوں نے دیکھی تو کہنے لگی کہ یہی تو تھے جن کو میں خواب میں دیکھتی تھی. اس کے بعد اس خاتون نے بیعت کر لی. لائبریریا کے ایک نوبائے تھامس شریف صاحب کہتے ہیں ایک جو خواب دیکھا کہ ایک شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا آؤ اور نبی کو دیکھو. میں نے اس شخص سے کہا کہ میرے استاد نے مجھے بتایا ہے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا, اس لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو. اس نے مجھے 3 مرتبہ بلایا, پھر میں دیکھنے گیا تو میں نے ایک آدمی کو دیکھا جس سے سر پر پگڑی کی طرح سفید کپڑا بندھا ہوا تھا. کئی سال بعد جب میں سیرا لیون گیا تو وہاں مجھے ایک مسجد جانے کا موقع ملا جہاں اسی بزرگ کی تصویر دیکھی جو مجھے خواب میں دکھائے گئے تھے. پھر مجھے معلوم ہوا کہ وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام تھے. چنانچہ میں نے فوراً بیعت کر لی اور جماعت میں شامل ہو گیا. اتنا مختلف ممالک کے ہیں.
यूरोप में भी हैं, अमेरिका में भी हैं, अफ्रीका के भी हैं, मायोट आइलैंड है, एक दूर दराज इलाका है। एक नामुबाई दोस्त हारून साहब ने बैत करने के बाद बताया कि मैंने बहुत सी मस्जिदों में नमाज़ें अदा की हैं मगर कहीं भी सुकून नहीं मिला, मगर जब से अहमदियों के साथ नमाज़ पढ़ी है सुकून ही सुकून है। मौसूफ अपनी एक ख्वाब का जिक्र करते हैं कि पहले जमाती सेंटर के पास एक सलफ़ी मस्जिद में नमाज अदा करते थे, मगर एक रात ख्वाब में एक सफ़ेद रंग के कपड़े पहने एक शख्स ने उनसे कहा कि जाओ अहमदिया मस्जिद में नमाज अदा करो। कहते हैं कि ये ख्वाब कई दफ़ा आई, जिसके बाद उन्होंने अहमदिया मस्जिद नमाज अदा करने का फ़ैसला किया और मुतमईन होकर बैत कर ली। वाकया है लंबा कैनेडा के भी एक दोस्त का, ईसाई का। इसी तरह यूके से वाकयात हैं, रशिया के हैं। बाज़ लोगों को अल्लाह ताला ने हदायत देनी होती है तो क़याफ़ शनासी भी देता है। गिनी बिसाओ के मुबल्लिग़ लिखते हैं कि सिंचिंग नामी के इलाके में कभी तबलीग के लिए गए तो जमात का तारुफ़ करवाते हुए उन्होंने मोबाइल की मदद से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम और खुलफ़ाए अहमद की तस्वीर दिखानी शुरू की। तो इस गाँव के एक शख्स अलहसन जालू साहब ने तस्वीरें देख कर कहा कि तमाम लोगों में खड़े होकर ऐलान किया कि ये तस्वीरें जो सारी हैं ये झूठों की तस्वीरें नहीं हो सकती, यकीनन ये खुदा ताला के नुमाइंदे हैं और मैं अभी से अपनी फैमिली के साथ अहमदिया में दाखिल होता हूँ। फिर निशान देखकर बहुत सारी बैतें हैं, इनके ज़रिए से मुखालफीन के प्रोपेगंडे के लिए मैं अल्लाह ताला बैतें अता फरमाता है। अहमदियों का नमूना देखकर बैतें होती हैं, इसलिए इस बारे में मैं बार बार तलकिन करता रहता हूँ कि अपने नमूने दिखाएँ लोगों को। मैक्सिको के मुबल्लिग़ लिखते हैं कि एक नामुबाई ने बैत करने के बाद बताया कि मेरे भतीजे के एक अमल ने मुझे इस्लाम अहमदियत की तरफ मायल किया। कहते हैं कि एक दिन हम दोनों सड़क पर चलकर कहीं जा रहे थे कि ज़मीन पर इनको किसी का बटवा नज़र आया। उनके भतीजे जिसने कुछ साल पहले बैत की थी इस बटवे को उठाया और इसमें शनाख्ती कार्ड निकाल कर मालिक का पता लगाने लगा। कहते हैं कि मैंने उससे कहा कि लोगों को तो जब बटवा मिलता है तो पहले उसमें से पैसे निकालते हैं और तुमने ऐसा नहीं किया। तो उसने कहा कि मैं अहमदी मुसलमान हूँ और हम ऐसे नहीं करते। इस बात ने उनके जहन पर गहरा असर किया। उनका खुदा पर ईमान था लेकिन किसी मज़हब के पैरोकार नहीं थे। इसके बाद उन्होंने जमात से राबता किया और तहकीक के बाद बैत कर ली। तो नमूनों का भी असर होता है। जो मुखालफीन जमात से पसंद करने की कोशिश भी करते हैं लेकिन नाकाम ही हमेशा होते हैं, इसके भी बहुत सारे वाक़यात होते हैं जो बयान करना मुश्किल है। इंडिया से का एक वाक़या है, रामा मंडी से एक गांव है, वहाँ 20 अफराद बैत करके जमात में शामिल हुए। आसपास के मौलवियों को इस बात का इल्म हुआ, उन्होंने एक असर रसूख वाले आदमी को इन मुबाइन के पास भेजा कि इनको अहमदी से तौबा करवाए। चुनाचे वो शख्स नौवाइन को जमात के बारे में गलत बातें बताने लगा तो वहाँ की मस्तूरात ने औरतों ने जवाब दिया कि जब हम लोगों को इस्लाम के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं थी तब आप हमें अच्छे मुसलमान समझते थे, अब जब हमें कोई दीन इस्लाम की तलीम देने लगा है तो हम मुसलमान नहीं रहे, लिहाजा जो हैं वही हैं, अब हम जमात अहमदिया के साथ रहेंगे। और आदमी शर्मिंदा होकर वापस चला गया। इस तरह बहुत सारे और जगहों को भी हैं। माली
कि वल्ले लिखते हैं कि अब्दुल्ला साहब को बैत की तौफीक मिली। बैत के बाद में ख़ानदान और दोस्तों ने उन्हें अहमदियत के मतलब बहुत पसंद करने की कोशिश की। इस पर उन्होंने बहुत दुआ की। कहते हैं कि उन्होंने एक रोज़ ख्वाब में देखा कि वो अपनी अहलिया के साथ एक बहुत बड़े दूध के दरिया के किनारे मौजूद हैं। वो अपनी अहलिया से ख्वाब में कहते हैं कि ये सब अहमदियत की बरकत से उन्हें मिला है। इस ख्वाब के बाद अल्लाह ताला के फज़ल का दिल पूरी तरह मुतमईन हो गया कि उनका बैत का फ़ैसला दुरुस्त था। अर्जेंटाइन में भी इसी तरह एक वाक़या है बैत का। नौमाइन को अहमदियों छोड़ने की धमकियाँ, शदीद मुखालफत, लेकिन नाम अहमदियों को साबित करने का मुजाहरा, बाज तब्दीलियाँ भी गैर मामूली पैदा हुई, इसने भी लोगों को मुतासर किया। बुर्किना फासो में जो हमारे शहीद हुए थे उनकी फैमिलियों के चंद एक के तासरात बयान कर देता हूँ। बुर्किना फासो मूसा अगी अली साहब शहीद की अहलिया के बयान करती हैं कि मेहदीयाबाद का सानिया बहुत बड़ा वाकया था। मैं अपने खावंद की शहादत की ऐनी शाहिद थी और इस वाकया का बयान करना मुमकिन नहीं, मौजूद थी, इनकी मौजूदगी में खामद को मारा ज़ालिमों ने। कहते हैं हम बे यारो मददगार अपने गाँव से निकल पड़े थे, कुछ मालूम न था कि आइंदा क्या होने वाला है, लेकिन जमात ने हमारा इस कदर ख्याल रखा कि हमारे ज़ख़म बहुत जल्द मुंदमिल हो गए। हम मेहदीयाबाद से निकले तो हमें बच्चों की तलीम की फ़िक्र थी, लेकिन खलीफा वक्त की हदायत की रोशनी में जमात ने बहुत ख्याल रखा, हमारे बच्चों की तालीम के लिए इंतजाम किए, उन्हें माशरे का मुहीद वजूद बनाने के लिए जमाती कोशिशें काबिल कदर हैं। शायद वहाँ रहते हुए अपने बच्चों का इतना ख्याल न रख सकते जितना जमात रख रही है। फिर इब्राहिम बेदगा साहब की अहलियाँ कहती हैं 11 जनवरी के सानिया और खामद की शहादत के बाद यूँ महसूस होता था जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया। मुझे लगता था कि अब मैं ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रह सकूँगी। सानिया मेहदीयाबाद का बहुत गहरा असर हम पर था, लेकिन खुदाए कादर मुतलिक ने ख़ुद हमारे ज़ख्मों पर मरहम रखी, हमारे दिलों को सहारा दिया और मज़बूत किया। मेरे दिल को तसल्ली अता हुई कि ये वाक़या तो खुदा की तकदीर के तहत ही हुआ है और हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। हमारे खलीफा ने और सारी जमात ने हमारे बहुत ख्याल रखा, हमें ज़िंदा रहने का हौसला दिया, हमारी हिम्मत बढ़ाई, और ये बहुत बड़ा एज़ाज़ है हमारे लिए। फातिमा साहिबा जो मूसा आगराही साहब शहीद की दूसरी बीवी हैं कहती हैं अपने खावंद के रास्ते पर चलने के लिए अपने खुदा से वादा कर चुकी हूँ, मैं शहादत के लिए तैयार हूँ। खावंद की शहादत के बाद मुझे ख्याल आया कि अब मैं छोटे बच्चों की ज़रूरियात का कैसे ख्याल रखूँगी। मैं अपने मौला की शुक्रगुजार हूँ कि उसने इस कदर उमदा इंतज़ाम कर दिया कि मेरे वहम गुमान में भी नहीं था। मेरे बच्चे यहाँ डोरी मोहम्मदाबाद आकर नमाज़ों में बाकायदा हो गए हैं, कुरान मजीद पढ़ सकते हैं, दुआएं याद करते हैं। अल्लाह ताला ने इस कदर एहसानात किए हैं कि बयान से बाहर हैं। इसी तरह और बहुत सारे लोगों के हैं। फिर एक खातून हैं मूसा साहिबा की वालदा कि मैं अपने बेटे की शहादत की खबर सुनकर अपने हवास खो बैठी। मुझे यूँ लगता था कि गम की शिद्दत से मैं पागल हो जाऊँगी। फिर जब खलीफा वक्त ने हमारे पास तजियत के लिए वफद भेजा और अमीर साहब बुर्किना फासो और अमीर साहब घाना ने रिकत के साथ हमें खलीफा वक्त का सलाम और पैगाम पहुँचाया तो मुझे लगा जैसे मेरे औसान बहाल होना शुरू हो गए हैं। बाज़ अज़ाहम खलीफा वक्त के इरशाद के मुताबिक मोहम्मदाबाद डोरी में आकर बस गए तो मैं बिल्कुल ठीक हो गई। बहरहाल ये बहुत सारे इनके वाक़ियात हैं, इंशाअल्लाह किसी वक्त बयान हो जाएंगे।
انتدین مشکلات نصرت الہی کے واقعات بھی ہیں, مخالفین کے بد انجام کے واقعات بھی ہیں, قبولیت دعا کے واقعات بھی ہیں, بے شمار واقعات ایسے ہیں جن کو اس موجود وقت میں بیان کرنا مشکل ہے. اب میں یہیں پہ ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو جماعت احمدیہ پر فضلوں کی بارش برسا رہا ہے اسے ہمیشہ جاری رکھے, اور ہم اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والے بنتے چلے جائیں. کبھی ایسا عمل ہمارے سے نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کسی بھی قسم کی ناراضگی کا موجب ہو. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام مخالفین کو مخاطب ہو کر فرماتے ہیں, باز آ جاؤ اور اس کے قہر سے ڈرو, اور یقیناً سمجھو کہ تم اپنے مفسدانہ حرکات پر مہر لگا چکے ہو. اگر خدا تمہارے ساتھ ہوتا تو اس قدر فریبوں کی تمہیں کچھ بھی حاجت نہ ہوتی. تم میں سے صرف ایک شخص کی دعا ہی مجھے نابود کر دیتی, مگر تم میں سے کسی کی دعا بھی آسمان پر نہ چڑھ سکی, بلکہ دعاؤں کا اثر یہ ہوا کہ دن بدن تمہارا ہی خاتمہ ہوتا جاتا ہے. کیا تم دیکھتے نہیں کہ تم گھٹتے جاتے ہو اور ہم بڑھتے جاتے ہیں؟ اگر تمہارا قدم کسی سچائی پر ہوتا تو کیا اس مقابلے میں تمہارا انجام ایسا ہونا چاہیے تھا؟ بس حضرت مسیح علیہ السلام کا بڑا یہ واضح اور کھلا چیلنج ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جماعت بڑھتی رہے گی. اللہ کرے ہم بھی ہمیشہ اس جماعت کا حصہ بنیں, اور اللہ تعالیٰ کی جو تقدیر ہے اس غلبے میں ہمارا بھی حصہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.